कुरान कहता है जिसने रसूल का हुक्म माना बेशक उसने अल्लाह का हुक्म माना। चाला हजरत इमाम अहले सुन्नत कमाल की शख्सियत है, वो ऐसे ही नहीं लिखते, वो कहते बखुदा खुदा का यही है दर। कंफ्यूज होते होंगे कुछ लोग इस शेर में कि अल्लाह का दर और रसूल का दर। कुरान सुना रहा हूं, अल्लाह ने क्या फरमाया? फरमाया मन युतिउर रसूल फकत अता अल्लाह, कि जिसने अल्लाह के हबीब की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, अल्लाह की बात मानी। आला हजरत लिखते हैं बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यहीं आके हो, जो यहां नहीं वो वहां नहीं। तो अल्लाह के हबीब